السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة محترم حضرات ہم سیرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر گفتگو کر رہے ہیں اور آج اس کا 144واں درس ہے. بیچ میں ایک دن غلطی ہو گئی تھی, وہ 141 کو نہیں کہا تھا تو 142 دو دن ریپیٹ ہو گیا تھا تو وہ صحیح ہو گیا تھا. بہرحال یہ 144 ہی ہے. ہم گفتگو کر رہے ہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس خطبے کی جو آپ نے جنگ تبوک کے موقع پر صحابہ کرام کے سامنے بیان فرمایا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بعد فرمایا وَمَنْ يَكْذِمْ الْغَيْظَ يَأْجُرَهُ اللَّهُ. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ جو غصہ پی جائے اللہ تعالیٰ اس کو قیامت میں بہت بڑا اجر دے گا. ہم غصے پر دو تین باتیں آپ کے سامنے رکھنا چاہیں گے آج. دیکھیں, جتنی بھی صفت اللہ نے رکھی ہے ہمارے اندر, اس کا کہیں نہ کہیں صحیح استعمال ہے اور کہیں نہ کہیں غلط استعمال ہے. مطلب شفقت, رحمت, مرسی ایک بہت ہی اچھی صفت ہے, لیکن ایک لڑکا برباد ہو رہا آپ کے گھر کا, آپ اس کے ساتھ شفقت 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 کرتے جا رہے ہیں تو یہ شفقت اس وقت کیا ہو گئی ہے, دلار میں خراب کر رہی معاملے کو. تو پتہ یہ چلا کہ جتنی بھی صفتیں اللہ نے رکھی ہیں اس کا اگر صحیح استعمال کیا جائے تو وہ صفت بہت اچھی ہے. اب غصہ دیکھنے میں تو ایک اچھی صفت نہیں ہے, لیکن اچھی صفت بھی ہے. مثال کے طور پر ایک آدمی پر ظلم کر رہا ہے, راستے میں ایک آدمی کو مار رہا, آپ دیکھ رہے ہیں, آپ جا کر اس کو مسکرا کر کے کہیے نہیں نہیں مارنا نہیں چاہیے, بہت بری بات, وہ کبھی زندگی میں آپ کی بات نہیں سنے گا. آپ کو وہاں پر ایکشن کرنا ہے غصے کا, تب جا کر کے وہ ظلم سے کیا ہے رکے گا. اگر آپ مسکرا کر کے کریں گے تو سمجھے گا کہ یہ ہمارے کام کو اچھا سمجھ رہا ہے, وہ کبھی زندگی میں اپنے غلط کام سے رکے گا نہیں. تو اس طریقے سے جو صفتیں اللہ نے رکھی ہیں ان کا صحیح استعمال جائز ہے, غلط استعمال ناجائز ہے. تو اگر دیکھا جائے تو بعض غصے جائز ہیں اور بعض غصے ناجائز ہیں. جو غصہ اپنی ذات کے لیے ہوتا ہے, ایک غصہ اپنی ذات کے لیے ہوتا ہے, کبھی کبھی غصہ دوسروں کے لیے ہوتا ہے, کبھی کبھی غصہ دین کے لیے ہوتا ہے, اور کبھی کبھی غصہ ذمہ داری کی وجہ سے ہوتا ہے. یہ اتنے سبب ہو سکتے ہیں غصے کے. مثال کے طور پر ایک آفیسر ہے, ایک آدمی لیٹ آ رہا ہے, 11 بجے آ رہا ہے, 10 بجے کا ٹائم ہے, ناراض ہو رہا ہے, یہ اس کی ذمہ داری کا غصہ ہے, اس کو غصہ ہونا ہے. وہ اگر روز مسکرا کر کے اس کو منع کرتے رہے گا, دیکھیں 10 بجے آنا اچھی بات نہیں ہے, وہ کبھی زندگی میں نہیں ٹائم پر آئے گا. جب تک وہ آفیسر غصے کا شو نہیں کرے گا تب تک معاملہ بنے گا نہیں. تو ذمہ داری کا غصہ ہوتا ہے. اب ایک آدمی نماز چھوڑ رہا ہے, گھر میں بیوی نماز چھوڑ رہی ہے, آپ اس کو بھیا منا پیار سے سمجھا رہے ہیں, اب آپ کو ایک وقت ایسا آئے گا غصہ کر کے سمجھانا پڑے گا. اگر غصہ نہیں کریں گے وہ نماز ایسے ہی چھوڑتی رہے گی, وہ سمجھتی کیا ہے کہ ٹھیک ہے چلتا ہے, جب آپ غصہ ہوں گے تب وہ روکنے کی کوشش کرے گی. تو دین کے لیے غصہ ہونا, دوسروں کے لیے غصہ ہونا, ایک آدمی کسی پر ظلم کر رہا ہے آپ اس وقت غصہ ہوں گے, یہ سارے غصے اچھے غصے ہیں, یہ سارے غصے اچھے غصے ہیں. اچھا, غصہ انسان کو آتا کیوں ہے؟ میں نے کچھ وجہ لکھی ہیں. عموماً ایسا ہوتا ہے کہ کسی آدمی سے غلطی ہو گئی. مثال کے طور پہ موبائل رکھا ہوا آپ کا, اب ایک آدمی کے ہاتھ سے موبائل گر گیا, فطری طور پر غصہ آئے گا آپ کو. ہم جو دوسری بات کریں گے کہ کہاں ہم کو ایکشن لینا ہے, کس غصے پر ایکشن لینا ہے. تو یہ جو غصہ ہوا ہے, جب ہم کو یہ بات معلوم ہو گئی کہ یہ انجانے میں اس سے موبائل گر گیا ہے, غصہ آنا فطری ہے, اس پر کنٹرول کرنا اسی کا ثواب ہے. کہ ہم کو جب یہ بات معلوم ہو گئی کہ بچے سے ہاتھ لگنے سے گر گیا ہے,
اور اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ خطا اور بھول کو ہم اللہ نے معاف کر دیا ہے, تو لہٰذا اس کو ہم بھی معاف کریں. لیکن آپ یہ سوچیں کہ ہم اس کیٹیگری میں ہو جائیں کہ غصہ ہی نہیں آئے, تب وہ آپ انسان کی کیٹیگری سے نکل جائیں گے. بات سمجھے, یہ نیچرل غصہ ہے. ایک آدمی کسی کے کان کے پاس رکھ کر کے بندوق مار دے ٹھا ایسے اچانک, وہ ڈر جائے گا. اب آپ بولیں یار اللہ کے مومن کو تو اللہ کے علاوہ کسی سے ڈرنا نہیں چاہیے, تم گوا دگے ڈر گئے. یہ کیا ہے, یہ نیچرل غصہ ہے. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے انہوں نے سانپ پھینکا جادوگروں نے, موسیٰ علیہ السلام گھبرا گئے. اب آپ فتوا دیں یا نبی ہو کر کے سانپ سے ڈرتے ہیں, نہیں, وہ نیچرل غصہ ہے, وہ نیچرل خوف ہے. تو ایسے ہی ایک فطری غصہ ہے, اس پر آپ کنٹرول کرنے کی ضرورت بھی نہیں ہے, وہ ہونا ہی ہونا ہے. ایکشن جو لینا ہے, ثواب کس پر ہے کہ جب یہ بات معلوم ہو گئی کہ یہ غصہ بیچارے سے, یہ غلطی اس آدمی سے انجانے میں ہو گئی ہے, اب آپ اس کو کیا کر دیں, معاف کر دیں. اچھا وہی بات آپ کو یہ معلوم ہو جائے کہ جان بوجھ کر کے ایک آدمی وہاں سے آیا موبائل اٹھا کے پٹکا آپ کا, اب نیچرل غصہ بھی ہے اور اس پر آپ کا غصہ ہونا جائز بھی ہے. سمجھے نہیں, تو پہلی شکل میں کیا ہے, غصہ نہیں ہونا, کنٹرول کرنا وہ افضل ہے. دوسرے میں غصہ ہونا, کیونکہ اگر آپ ایسے ہی چھوڑتے رہیں گے اس بچے کی عادت بگڑتی رہے گی, موبائل توڑتا رہے گا. سمجھے نہیں, ہمارے یہاں سے مراد اسلام میں, اسلام کے بارے میں قرآن اور حدیث میں کہا جاتا ہے کہ یہ درمیانی مذہب ہے. کیا مذہب ہے, مڈل, ہر چیز میں آدمی کو بیلنس رکھتا ہے. ایک صاحب نے آپ کے گال پہ مارا, بعض لوگوں کو فلسفہ آئے گا اب دوسرا گال مار دی دو بھائی اس پر بھی مارو, یہ ہمارا فلسفہ نہیں ہے. اگر آپ دوسرا گال بھی ایسے لوگ پیش کرتے رہیں گے تو ظالم ظلم میں بڑھتا رہے گا اور مظلوم مظلوم ہوتا رہے گا. اس نے گال پہ مارا اور آپ کی طاقت ہے اس گال پہ مارنے کی اس کے بھی, تو اس کو بتائیں دیکھو معاف کر رہا ہوں لیکن تمہارے گال پہ میں بھی مار سکتا ہوں, تاکہ وہ دوسرا اس کا ہاتھ اب دوسرے کے لیے نہیں اٹھے. اور ایسے آپ دوسرا گال پیش کرتے رہیں گے وہ مارتا رہے گا. تو ہمارے یہاں اسلام میں کیا کیا گیا ہے, بیلنس کیا گیا ہے. غصے پر کنٹرول کی بات بھی کہی گئی, غصہ ہونے کی بات بھی کہی گئی. اب وہ بچہ جو گھر میں یا آپ مدرسے کا بچہ موبائل توڑ رہا ہے ڈیلی ایک, اور آپ نہیں, مولانا زراعت صاحب غصے پر کنٹرول کی بڑی فضیلت ہے, یہ فضیلت نہیں ہے, اب آپ کو اس پر ناراض ہونا چاہیے. اچھا غصہ نقصان کی بنیاد پر ہوتا ہے, کسی کے انجانے میں غلطی سے ہو جاتا ہے, غصہ بے عزتی کرنے پر ہوتا ہے. ایک آدمی نے کسی کی بے عزتی کر دی, بے عزتی بھی دو طریقے کی ہوتی ہے, ایک ہوتی ہے پبلک میں بے عزتی کر دی. اب یہ جو غصہ ہے, یہ غصہ بھی فطری ہے, اس کو آپ کنٹرول نہیں کر سکتے, نہ آئے گا غصہ. اچھا بے عزتی کرا جو ہے وہ ناجائز طور پر کیا ہے, جائز طور پہ نہیں کیا ہے, ناجائز طور پر کیا ہے, تو یقینی بات ہے کہ غصہ آئے گا. اگر آپ اس غصے پر اس کا انتقام لینا چاہیں تو بے عزتی کا بدلہ بے عزتی ہے, جواب کا بدلہ جواب ہے, اس کا جواب دیا جا سکتا ہے. پھر بھی اگر آپ اس پر صبر کریں گے, لیکن یہ بتا کر کے صبر کرنا ہے کہ میں تمہارے اوپر تمہاری بات سمجھ رہا ہوں, لیکن ہمارے یہاں غصے پر صبر کرنے پر ثواب ہے, لہذا میں صبر کرتا ہوں تو میں جواب نہیں دے رہا ہوں. اس کو یہ نہیں کبھی معلوم ہونا چاہیے کہ یہ بھولا آدمی ہماری بات سمجھا ہی نہیں. مومن بھولا نہیں ہوتا, مومن کو ہوشیار رہنا چاہیے. بیوقوف مومن اللہ کو نہیں پسند ہے, ہوشیار مومن پسند ہے, لہذا ہوشیاری دکھ لیں. عورت اللہ کو بھولی پسند ہے, یہ نوٹ کر لیں. عورت بہت زیادہ دنیا کے بارے میں جانے, یہ بھی جانے وہ بھی جانے, یہ اللہ کو نہیں پسند ہے. مومن ہوشیار ہونا چاہیے, ساری دنیا پر اس کی نظر ہونی چاہیے کہاں کیا ہو رہا ہے. لیکن گھر کی جو ہماری عورتیں ہیں, قرآن مجید نے کہا ہے ان کے بارے میں مومنات الغافلات, وہ عورتیں جو بھولی بھالی ہیں اور بہت سی چیزوں سے غافل ہیں, چنٹ جسے کہتے ہیں, چنٹ لفظ سنا ہے ہوشیار کے معنی میں. بہت ہوشیار مومن عورتیں جو ہے وہ اللہ کو نہیں, کیونکہ جو جتنا ہوشیار ہوگا اتنا خطرناک بھی ہوگا, اور اس کا دائرہ کار گھر میں ہے, لہذا وہ جب ہوشیاری کرے گی تو پھر چنچل پن اس کے اندر آئے گا, بے حیائی آئے گی, ساری چیزیں وہاں سے داخل ہوں گی. لہذا اس کا تو بھولا پن اللہ کو پسند ہے, لیکن مومن مرد کا بھولا پن اللہ کو پسند نہیں ہے کہ جس سے دوسرے لوگ ناجائز فائدہ اٹھائیں. اتنا بھولا رہنا کہ دوسرے لوگ یہ سمجھے شریف ہے, لیکن اس شرافت سے ناجائز فائدہ اٹھانے کی حد تک نہیں بھولا رہنا چاہیے. کسی پر ظلم ہوگا تو یقینی بات ہے کہ نیچرل غصہ آئے گا.
ऐसे पर भी हमारे पास तीन उसूल हैं कि एक आदमी ने किसी पर जुल्म किया, आपको गुस्सा आया, गुस्से में आदमी करेगा क्या, गुस्से में फौरन बदला लेगा, गुस्से का रिजल्ट क्या है, बदला है। फिर हमारे पास तीन इस्लामी लिहाज से उसके तीन स्टेप्स हैं। सबसे पहला कहा गया है कि उसको जताकर माफ कर दो, पहले ये बता दो कि मैं तुम्हारे ऊपर ताकत रखता हूं तुम्हारे बदला लेने की, लेकिन मैं माफ करता हूं। अगर नहीं है तो जितना उसने लिया है उतना उससे बदला लिया जा सकता है, उससे ज्यादा नहीं लिया जा सकता। और तीसरी शक्ल यह है कि आप खामोश हो जाएंगे क्योंकि ताकत ही नहीं है। वो जो खामोश हो गए और बदला नहीं लिया, इसका कोई सवाब नहीं है, इसका कोई सवाब नहीं। सवाब किस चीज का है, जो आपको तकलीफ पहुंची उसका सवाब है। अभी आ रही बात नहीं समझे मेरी बात, एक आदमी ने झांपड़ मारा, हम ताकत नहीं रखते हैं झांपड़ मारने की, ठीक है, इसलिए हमने झांपड़ नहीं मारा, तो इसका तो कोई बदला नहीं क्योंकि हमारे अंदर ताकत है। लेकिन जो हमको तकलीफ पहुंची उस तकलीफ पर हमको सब्र है, समझे नहीं, उस पर हमको क्या मिलेगा, सवाब मिलेगा। दो चीजें होती हैं, आगे आएगी इंशाल्लाह इस पर बहस, हम इस पर तफसीली बात करेंगे। तो बहरहाल इस तरीके से ये तमाम वजूहात होती हैं, दीन का मजाक उड़ाने पर गुस्सा आता है, किसी को जो है शरीयत के खिलाफ करते हुए गुस्सा आता है, ये सारे गुस्से की वो शक्लें हैं जो फितरी हैं और इस पर गुस्सा होना जायज है। अच्छा, गुस्सा जो बुरा है वो क्या है, एक आदमी हमारी गलती को बता दिया, हम गर्म हैं, ये गुस्सा गुनाहों में से एक गुनाह है, ये तो हम नहीं कह पाएंगे कि गुनाह कबीरा है, लेकिन गुनाहों में से एक गुनाह है कि एक आदमी के ऊपर कमेंट किया गया मुंह के सामने, और वो गलती हमारे अंदर मौजूद है, लेकिन हमारे नाक का मामला है, लिहाजा हम क्या कर रहे हैं, नाक को ऊपर किए हुए हैं, हम मानने के लिए तैयार नहीं है। हमारे सहाबा रजी अल्लाह तआला अलैहिम अजमईन की सबसे बड़ी शान ये थी कि अगर उनके सामने कोई बात कह देता था और उनके अंदर वो बात थी तो वो उसका शुक्रिया अदा करते थे कि मुझसे गलती हो गई। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने बिलाल को काला का लूटा कह दिया, जैसे ही हजरत उमर को महसूस हुआ हजरत उमर जाकर बिलाल से माफी मांगे कि हमसे गलती हो गई और आप मेरे सैयद हैं, आप मेरे आका हैं। क्यों, बिलाल बिलाल है, बिलाल की जो शान है वो बहुत ऊंची शान है। किसी वजह से, इंसानी गलती की वजह से, या ये कि हम कुरैश हैं, ये सारी चीजें होती ना, उस गलती की बुनियाद पर क्या करते हैं। अभी हम कोई गरीब आदमी अमीर बन गया, होता ना हमारे मुआशरे में होता रहता है, हम जब कभी उससे लड़ते हैं तो फौरन उसकी गुर्बत का हवाला देते हैं, वो जो चीज है ना वो गलत है, वो नहीं करना चाहिए। एक तो क्या है, एहसान जताना वो बुरा, फिर दूसरे अमीर तुमने नहीं बनाया है, अमीर उसके हालात किसने बदले हैं, परवरदिगार आलम ने बदले हैं, तो आपको अंदर से हमको अंदर से क्यों जलत नहीं होना चाहिए। तो जो गुस्सा नाजायज है वो ये है कि सही कमेंट किया गया और हम नाराज हो गए, ये गुस्सा सब गुनाह है। गुस्से पर कंट्रोल करने के लिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये जो मैंने हदीस बयान की, इस सिलसिले में कई हदीसें हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जो भी घूंट इंसान पीता है उसमें सबसे अव्वल घूंट वो है जो कि वो अल्लाह के लिए गुस्से को पीता है। इसको जो है वो अहमद बिन हंबल रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी मुसनद में नकल किया इस हदीस को, कि जो भी घूंट हम पीते हैं तो गुस्सा घूंटना जो मुहावरा है वो यहीं से आया हुआ है, गुस्से को पी जाना। तो अल्लाह, लेकिन शर्त यह है अल्लाह के लिए पीना। एक आदमी बड़ा है इस वजह से हम गुस्सा नहीं हो रहे हैं, एक आदमी बड़ा है, एक आदमी शोहरत वाला है इस वजह से हम गुस्सा नहीं हो रहे हैं, एक आदमी पैसे वाला है इसलिए हम उसके सामने गुस्से में नहीं हो रहे हैं, इन सब का कोई अजर नहीं है। वहां पर लिवजिल्लाह का लफ्ज आया है कि अल्लाह के लिए उसने क्या किया, गुस्से को पिया। तो वैसे भी आपको बता दें, कोई भी सवाब मुरतब होता ही है जब वो अल्लाह के लिए किया जाता है, बकिया दुनिया का कोई काम अच्छा नहीं है। एक आदमी नमाज पढ़े और इस नियत से पढ़े कि मैं फलां के लिए पढ़ रहा हूं, पूरी नमाज बेकार है, पूरी नमाज बेकार है, एक रकात तो दरकिनार है, एक सेकंड का भी सवाब नमाज में नहीं मिलता। वही नमाज अगर अल्लाह के लिए पढ़ी जाती है तो परवरदिगार आलम उसके ऊपर क्या करता है, अजर करता है। तो ये पॉलिसी समझ लें कि दुनिया के जितने काम होते हैं अगर उसमें हमारी नीयत उस नेक काम में अल्लाह की रजा के अलावा किसी की रजा है, न वो इबादत है और न वो नेक काम है।
वो नेक काम बनता ही इसी बुनियाद पर है कि उसमें अल्लाह की रजामंदी हम तलाश करते हैं, परवरदिगार आलम उसकी बुनियाद पर सवाब देता है। और उसमें लॉजिक है। अगर मिसाल के तौर पर हमने एक काम किसी बुजुर्ग के लिए किया है, बुजुर्ग के पास अकाउंट सवाब देने का है नहीं। अगर बुजुर्ग दाती तौर पर खुश भी हो जाए तो आपका कर क्या सकता है, आपको फायदा क्या पहुंचा सकता है आखिर में। उसके पास कोई अकाउंट ही नहीं है कि उसमें से उठा करके आपको सवाब दे दे, लो भाई 40 तुम ले जाओ, 50 तुम ले जाओ। अकाउंट का सवाब का सारा अकाउंट रब्बे दुल जलाल के पास है, अल्लाह के पास है, लिहाजा सवाब वही देता है। दूसरी हदीस अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि पहलवान वो नहीं है जो कुश्ती में किसी को पिछाड़ दे। ये बुखारी और मुस्लिम की रवायत है। आपने फरमाया वो पहलवान नहीं है जो अपनी ताकत के बल पर किसी पहलवान को पिछाड़ दे। आपने फरमाया इन्नम शदीदुल लजी, पहलवान तो वो होता है अल्लजी यमलिकु नफ्सहु इंदल गज़ब, कि जो अपने नफ पर कंट्रोल कर लिया गुस्से के वक्त में। तो आपको वाकया नकल किया था हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु का, जब उसने थूका उसके मुंह पर, यहूदी ने उनके मुंह पे थूका, हजरत अली को गुस्सा आया, हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु अपने गुस्से पर कंट्रोल करके खामोश हो गए। ये असल पहलवान है, ये असल पहलवान है। वरना ताकत के लिहाज से तो बहुत लोग दुनिया में पहलवान होते हैं, लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह रहे हैं पहलवान वो होता है जो अपने नफ पर कंट्रोल करे। फिर आपने फरमाया तीसरी हदीस है तिर्मिजी शरीफ की है, मन कज़म गैज़न, कि जिसने गुस्से को पिया, वह यक़दिरु, इस हाल में कि वो उस पर कुदरत रखता था। आप देखें तीनों जगह पर क्या मामला आ रहा है, कुदरत रखने पर गुस्से पर कंट्रोल करना। कुदरत नहीं है उसका एक अलग मैटर है। वह यक़दिरु अला अन युनफ़िज़हु, इस बात पर कादिर था कि वो अपने गुस्से का बदला निकाल लेता। दअहुल्लाह, उसने अल्लाह के लिए छोड़ दिया उसने। फिर अल्लाह कहता है कि कयामत में दाहुल्लाह, अल्लाह उसको बुलाएगा कयामत में, अला रुसिल खलाई के पब्लिक के सामने बुला करके कहेगा, यौमल क़ियामत युखय्यिरुहु फी अय्यिल हूरिल ऐन माशा, तुम्हारे उस वजह से जिस वजह से तुमने गुस्से पर कंट्रोल मेरी वजह से किया जबकि गुस्से पर तुमको कादिर थे, तुमको जिस हूर को चाहिए तुम इशारा करो, वो तुम्हारे इस गुस्से के बदले में दी जाएगी। इसको जो है तिर्मिजी ने और अबू दाऊद ने हदीस को नकल किया है। बहती की रवायत है, मन कफ्फा गज़बहु कफ्फल्लाहु इंदा अज़ाबिही यौमल क़ियामा औ कमा क़ाल, अल्लाह के रसूल फरमाते हैं कि जो अपने गुस्से पर कंट्रोल करे कयामत में परवरदिगार आलम भी आपके ऊपर अपने गुस्से को कंट्रोल करेगा। सबसे बड़ा गुस्सा तो किसका है, अल्लाह का। क्यों? हम मॉर्निंग स्टार्ट लेते हैं सुबह अल्लाह के गजब से। हमारा जो शेड्यूल शुरू होता है शुरू का सुबह का, 90% मुसलमान सुबह शुरू करता है अल्लाह की नाफरमानी से। जब नमाज नहीं पढ़ते हैं फजर की तो किसकी नाफरमानी की हमने? अल्लाह की नाफरमानी की। अल्लाह की नाफरमानी से स्टार्टिंग लेने के बावजूद जिस तरीके से हम छोटी छोटी बात पर गुस्सा होते हैं, अल्लाह गुस्सा होने लगे तो 2-3 दिन में आधी से ज्यादा आबादी अपने आप खत्म हो जाए। ये अपने गुस्से पर अल्लाह कहता है कि सबसे ज्यादा तो हक अल्लाह को है अपने गुस्सा करने का, क्योंकि पब्लिक अवाम नाज जिसको उसने पैदा किया है अपनी इताअत के लिए, हम जिंदगी पूरी की पूरी उसकी नाफरमानी में गुजारते हैं। अल्लाह ताला कह रहा है कि हम ऐसे मौके पर अपना गजब उसके सामने कंट्रोल करेंगे और हम अपने गुस्से से उसको बचाएंगे। गुस्सा कंट्रोल कैसे किया जाए, ये भी तो एक मसला है, कहना तो बहुत आसान है, गुस्सा कंट्रोल कैसे किया जाए। आपने फरमाया इज़ा ग़ज़ब अहदुकुम फलयस्कुत, जैसे गुस्सा आए खामोश हो। अरब लोग क्या करते हैं, अरब लोगों की बड़ी अच्छी स्टाइल है, जैसे ही दो आदमी गुस्से हुआ तीसरा जब पहुंचा बोलेगा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि पर दरूद भेजो, दरूद भेजो, इतनी मरता बोलता कि वो दोनों गुस्सा होकर अल्लाहुम्मा सल्लल्लाहु मोहम्मद वाला आले मोहम्मद कमा सल्लैता, पूरा दरूद इब्राहिम पर डालते। अपने आप गुस्सा क्या होता है, क्यों? दरूद में जमाल है और जमाल में ठंडक होती है। जमाल में क्या होती है? ठंडक होती है। जलाल में क्या होता है? जलाल में गुस्सा आता है। तो उस वक्त दरूद, क्योंकि दरूद की सिफत ही क्या है, ठंडा पैदा करना है, जमाल है। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जब बंदा दरूद भेजता है तो फौरन गुस्सा क्या होता है, ठंडा हो जाता। तो
एक तरीका तो वो है जो लोग प्रैक्टिकली कर रहे हैं बाकायदा, जय शहीदों की लड़ाई होगी और एक दो नहीं तीन चार आदमी सल्लेरा मोहम्मद और तुम बोलते रहो, वो अपना बोलता सुन, खामोशी नहीं होगा, सल्लेरा मोहम्मद इतनी मरता बोल देगा, नतीजा होगा दोनों आदमी दरूद शरीफ पढ़ना शुरू कर देते और अल्हम्दुलिल्लाह क्या होता है जैसे अल्लाह के रसूल पर दरूद भेजा जाता है, अमली शक्ल में देखा जाता है कि वो इतना ठंडा कर देता है कि बंदा नॉर्मल हो जाता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं वैज़ा ग़ज़ब बहदुकुम, जब तुम में से कोई गुस्सा हो जाए फलियस्कुत, तो बेहतर ये खामोश हो जाओ। फिर आपने फरमाया फलियस्कुत, खामोश हो जाओ। फिर आपने फरमाया फलियस्कुत, खामोश। तीन मरतबा आपने बात फरमाई कि गुस्से का बेहतरीन इलाज ये है कि आप खामोश हो जाए, क्योंकि गुस्से के वक्त में जो भी डिसीजन आप लेंगे 99% चांस है वो डिसीजन क्या होगा, गलत होगा। लोग फोन करते मौलाना मैं गुस्से में अपनी बीवी को तलाक दे दिया। अच्छा मैं बोलता हूं जब बताओ कि दोनों आदमी प्यार से बैठे बातें कर रहे हो, कौन आदमी तलाक देता? बहुत अच्छी आपने चाय बनाई है लिहाजा तलाक दिया जा रहा है, ऐसा तो कोई भी नहीं बोलता कभी भी है। आज आप बहुत अच्छी लग रही लिहाजा तलाक है आपको, ऐसा भी कोई नहीं बोलता। तो तलाक तो होता ही गुस्से की हालत में, वो पूछने की क्या जरूरत है कि मैं गुस्से में तलाक दिया हूं, समझे नहीं? तो गुस्सा में अल्लाह का फरमाया कि अगर काजी, काजी से मुराद जो भी फैसला करने वाला है, जब तुमको गुस्सा हो तो फैसले को टाल दो, तारीख अदर बदल दो, चाहे वो काजी हो, चाहे वो ऑफिसर हो, चाहे वो बाप हो, चाहे वो बड़ा भाई हो, चाहे वो शौहर हो, सब इस जुमरे में आ गए कि जब गुस्से की हालत में हो तो डिसीजन नहीं लें, क्योंकि जो डिसीजन लेंगे, अभी आगे हदीस आ रही कि गुस्सा आता है शैतान की वजह से, तो शैतान जिस डिसीजन में शामिल होगा उसमें शैतानी हरकत करना उसको जरूरी है, लिहाजा बेहतर यह है कि टाल जाए, फिर इत्मीनान से उसके बारे में गौर करके एक फैसला करें, वो जो फैसला होगा इंशाल्लाह क्या होगा, सही होगा। फिर आपने फरमाया दूसरा तरीका बयान फरमाया इज़ा ग़ज़िब अहदुकुम व हुवा क़ायमन फलियज्लिस, आपने फरमाया कि अगर किसी आदमी को गुस्सा हुआ है और वो खड़ा है बैठ जाए, क्या होगा, टेम्परेचर थोड़ा सा क्या हो जाएगा, डाउन हो जाएगा। फिर आपने फरमाया फ़ैन ज़हब अन्हुल ग़ज़ब, अगर गुस्सा उस बैठने से चला गया तो बहुत अच्छा, व इल्ला फलियस्तजिब, अगर नहीं जाता तो लेट जाओ। अल्लाह का रसूल फरमा रहा है अगर नहीं जा रहा है तो फौरन क्या करो, लेट जाओ। ये अहमद और तिर्मिजी की रवायत, ऊपर वाली भी अहमद की रवायत थी। फिर आपने फरमाया इन्नल ग़ज़ब मिन शैतान, गुस्सा शैतान की तरफ से आता है, व इन्न शैतान खुलिक मिन नार, और शैतान पैदा किया गया किससे, आग से। आग का काम टेम्परेचर पैदा करना है, गर्मी पैदा करना है। और फिर आपने फरमाया व इन्न शैतान खुलिक मिन नार व इन्नमा तत्सौन नार बिल माय, और आग बुझती किस चीज से है, पानी से। फैज़ा ग़ज़िब बहदुकुम फलियतवज़्ज़ा, जब तुम में से कोई गुस्सा हो जाए तो उसको चाहिए एक फौरन बैठकर वजू करे। बाद लोगों का अपना तजुर्बा है कि पानी पिए और पानी भी ठंडा पिए, पानी भी क्या करे, अब गर्म पानी नहीं पिए, गर्म तो पहले से है, वो ठंडा पानी पिए तो इंशाल्लाह क्या होगा कि उसका गुस्सा ठंडा हो जाएगा। तो ये तमाम शक्ल में गुस्से की कंट्रोल करने की शक्लें हैं, लेकिन दो जगह गुस्सा मतलूब है, गुस्सा होना है। कई जगह, दो जगह। नंबर एक, जहां शरीयत का मामला आ जाए वहां पर आपको गुस्सा होना ही होना है। एक आदमी शरीयत की धज्जियां उड़ा रहा है, मुसलमानों की बेइज्जती कर रहा है, आप ठंडे दिल से बैठे हैं, ये इसका मतलब कि ईमान में नक्स है, ईमान में फॉल्ट है। किसी को, मुसलमान को मार दिया गया है, किसी पर जुल्म हो रहा है, हम कुछ कर नहीं सकते। गुस्सा होने के लिए किसी पैसे की जरूरत नहीं होती है, ये तो हमारा जाती वस्त है, जाती सिफत है, हमको गुस्सा होना चाहिए। तो ये मतलूब गुस्सा है जब शरीयत के मामले में हो, उस पर भी आदमी ठंडा है तो इसका मतलब ये है कि ईमान क्या है, एकदम नीचे चला गया है, ईमान में हरारत बरकरार नहीं है। और दूसरी चीज, मजलूम की हिमायत पर गुस्सा होना। मिसाल के तौर पर शहर में आपके दोस्त अहबाब जो भी हैं कोई भी, और आपको मालूम हो रहा है ये जुल्म कर रहा है, आप उसके साथ ऐसा बर्ताव कर रहे हैं कि मजलूम जालिम को ये महसूस ही नहीं हो पा रहा है कि मैं जुल्म कर रहा हूं। आप अपनी गुस्से का इजहार करें ताकि जालिम को यह महसूस हो। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने अरबों में एक मुहावरा था, उनसे रखा का जालिमन और मजलूमन, अपने भाई की मदद करो चाहे जालिम हो चाहे मजलूम हो। तो उन्होंने फरमाया ये कहिए क्या बात हुई, जालिम हो तो अभी मदद करो। तो आपने फरमाया ठीक है जुमला, लेकिन मैं इसकी तशरीह करता हूं। मुहावरा जो तुम कह रहे हो कि मदद करो अपने भाई की चाहे वो जालिम हो चाहे मजलूम हो,
आपने उसको एक्सप्लेन इस तरीके से किया उसी जुमले को कि जालिम को जुल्म से रोक दो, ये उसकी मदद है और मजलूम की मदद, मजलूम की मदद है ये। जालिम को एक आदमी, मतलब दो आदमी लड़ रहे हैं, हमारा भाई ही लड़ रहा है, मोहल्ले वाले से लड़ रहा है, बाजू वाले से लड़ रहा है, और हमको मालूम है हम किसका हमेशा सपोर्ट करते हैं, अपने भाई का करते हैं। क्या आपका भाई 100% हमेशा सही और बाजू वाला 100% गलत? ऐसा तो कभी नहीं होता, ऐसा तो कभी नहीं, कभी बस चलो मान लिया तुम्हारा भाई बहुत नेक है, 5% तो गलती करेगा ना, 95 तुम्हारा भाई, तो 5% जब गलती किया तब तो उसका सपोर्ट नहीं करो, तब तो आप पड़ोसी का सपोर्ट करें। लेकिन हमने तक तरीका बना रखा है, ऐसे ही होता पार्टियों में भी होता है, एक आदमी कांग्रेस का है, कांग्रेस वाले जो भी बोलना है सब सही है उनको, अपोजिशन का मतलब जो तुम बोलोगे वो सब गलत है, और ये हमारी इस वक्त पार्लियामेंट में पॉलिसी हो गई है, पार्टी वाला जो कर रहा सब सही, अपोजिशन वाला सबको क्या करेगा, अब वो चाहे बेचारा गवर्नमेंट अच्छी पॉलिसी बनाए तो भी अपोजिशन को क्या करना है, उसके रद्द ही करना, ये पॉलिसी नहीं है, हक के साथ रहे, हक हक है, बातिल बातिल है, लिहाजा हक को सपोर्ट करना चाहिए। तो दूसरा गुस्सा जो है ना वो मजलूम के जुल्म देख करके इंसान को गुस्सा होना चाहिए। उसके बाद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया ये गुस्से के बारे, उसके बाद जो जुमला है उसमें वमन यस्बिरु अला ज़ियति युज़िहिहि अल्लाह, परवरदिगार आलम ने फरमाया कि जो आदमी, अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि जो आदमी सब्र करेगा अल्लाह ताला उसको उसका बेहतरीन बदला देगा। सब्र के बारे में गालबा निकायत बरतवा इसके पहले बात हुई है और इसके बारे में जो है वो आज आप मजीद बात सुने। पहले बात समझे कि सब्र होता क्या है, होता ये है मौलाना थानी अलैहिर्रहमा इसकी तारीफ करते हैं कि दीनी जज्बा एक होता है, एक गैर दीनी जज्बा होता है, दीनी जज्बा गैर दीनी जज्बा पे गालिब आ जाए इसका नाम सब्र है। जो हमारे अंदर जो काम सही करना है उस काम पर हम अड़ जाएं, जो गलत काम है उसको छोड़ दें, इसी का नाम क्या है, सब्र है। अच्छा, सब्र की फिर किस्में होती हैं, एक सब्र फिल अमल होता है, एक सब्र अलल अमल होता है और एक सब्र अनिल अमल होता है, गौर से तीनों तीनों को। सब्र फिल अमल, जो काम शरीयत ने मुतय्यन किया है उस पे अमल करना। आप देखें नमाज पढ़ना है, वो नमाज में बंदा जल्दी जल्दी क्यों पढ़ रहा है नमाज, वो उस पर सब्र नहीं कर पा रहा है। ऐसा नहीं है कि वहां से निकलकर इसको बहुत बड़ी मीटिंग में अटेंड करना है, 99% को कोई काम नहीं है उस नमाज के बाद, उसके बावजूद भी वो सुन्नत नफिल फितर जो भी पढ़ेंगे ऐसा खटखट खटखट पढ़ रहे हैं, इसका नाम है कि सब्र फिल अमल। जो काम शरीयत ने मुतय्यन किया है फर्ज है उसको वैसा करना जैसे उसने कहा है, वो बेसब्री ही की अलामत है जो बंदा जल्दी से भाग रहा वहां से। हम लोग इसको सब्र हम समझते हैं हमारे ऊपर मुसीबत आ गई हम खामोश हो गए, सब्र के वो भी सब्र है, वो भी इसकी किस्म है, लेकिन ये भी सब्र की एक किस्म है। बेसब्री का नतीजा है कि हम नमाज को जल्दी जल्दी पढ़ करके क्या कर रहे हैं, भाग रहे हैं। आप देखें ना बाल लोग बहुत स्मार्ट है, आखिर में जाते हैं, सबसे पहले निकलते हैं। अल्लाह के रसूल फरमाया कि मोमिन के मिसाल मस्जिद में मछली के मानिंद है, मछली को पानी से दिलचस्पी है, निकलने में कोफ्त है, जाने में उसको बहुत मजा है। ऐसे ही ये सब अलामत है ईमान की खुद जांचने की, हमको जाने में देख रहे हैं अभी 2 मिनट बाकी है, अभी आधा मिनट बाकी है, अभी 1 मिनट बाकी है, अभी 5 मिनट बाकी है, ये जो देख देख करके जा रहा, अच्छा ये टाइम में आप बिजी हैं तो एक अलग मसला है, कुछ भी नहीं है, जमात का टाइम भी मालूम है, सब कुछ मालूम है, लेकिन जाएगा जाएगा एकदम आखिर में जाएगा। और कुछ लोग ऐसे ही पूरी जिंदगी जाएंगे, बाद लोग आप नोट करें उनकी 1 रकात 2 रकात नमाज छूटनी ही छूटनी है, वो चाहे कुछ भी हो जाए, आप नमाज का जो भी टाइम रखें उससे फर्क नहीं पड़ता है। वो क्या है, जो जिम्मे काम रखा गया है उस पर सब्र नहीं है, बेसब्री है। तो सबसे पहला सब्र क्या है, सब्र फिल अमल, काम में सब्र करना। दूसरा है सब्र अलल अमल, नमाज पढ़ना है, एक नमाज के अंदर का सब्र है कि सही सही पढ़े, एक नमाज को आपने तय कर लिया पढ़ना, इस पर सब्र के हमेशा पढ़ते ही रहेंगे। आप देखें एक आदमी बाजार जा रहा है, उसे मालूम है ये टाइम ऐसा है कि हमारी मगरिब की नमाज चली जाएगी, जा रहा है,
इसका मतलब यह है कि इसको वो जो चीज फर्ज अपने ऊपर की इसके ऊपर सब्र नहीं है, छूट जाए इस पर सब्र नहीं है, छूट जाए छूट जाए। ये दूसरी शक्ल है कि सब्र अलल अमल, कि जो चीज आपने रोजा रखना है रखना है, नमाज पढ़नी है पढ़नी है, ज़कात वाजिब है वाजिब है, पाबंदी से उसको वक्त पर देना ही देना है। और तीसरी चीज है सब्र अनिल अमल, गुनाहों से रोकने का नाम सब्र है, क्योंकि सबसे ज्यादा अट्रैक्शन किसमें है, गुनाह में है, गुनाह में बहुत अट्रैक्शन है। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं कि जन्नत की जो बाउंड्री है वो घेरी गई है उस चीज से जो आपको बहुत नापसंद है, यानी जन्नत में जाने के लिए वो काम करना पड़ेगा जो दिल को बहुत नापसंद है। अब कि सुबह सोना कितना अच्छा लगता है, जिसको रात भर नींद की शिकायत है कि नींद नहीं आती, वो भी 5 बजे बोलता मौलाना बहुत अच्छी नींद, मीठी नींद आती है। एक तो आप कहने लगे मौलाना बहुत कोशिश करता हूं लेकिन उठ ही नहीं पाता हूं। हमने कहा तुम आकर रोजाना हमारी मस्जिद में रहो, हम रोजाना तुमको 500 रुपया देंगे, आते कि नहीं आते? अगर आपको मालूम हो जाए कि फजर की नमाज हम अटेंड करेंगे और 500 रुपया डेली मिलेगा, देखें आप रात भर नहीं सोएंगे फजर पढ़ेंगे, तो पता क्या चला 500 रुपए से भी फजर की वैल्यू कम है। 500 तो कोई वैल्यू रखता है लेकिन फजर की नमाज अपनी जगह कोई वैल्यू नहीं रखती है, वरना बनता वो भाई जिन लोगों की ड्यूटी 5 बजे से होती जाते कि नहीं जाते आप बताइए ईमानदारी से, रेलवे वाले खासकर जिनकी मॉर्निंग शिफ्ट होती है 5 बजे से कभी 4 बजे से, जो शिफ्ट वाइज चलते रहते हैं सारी ड्यूटी अटेंड करते, क्यों नहीं मालूम है कि अगर एक दिन एब्सेंट हो जाए तो तनख्वाह हो जाए क्या हो जाएगी, कट जाएगी, ज्यादा एक दिन की तनख्वाह 5 नमाज पे 100 नमाज पे भारी हो जाती है। तो ये नहीं है, तो नमाज सब जिन चीजों को जन्नत में जाने के लिए है वो सारी वो चीजें जो दिल पर बहुत ही मुश्किल काम है। फिर आपने फरमाया जहन्नम में जाने के लिए सारी चीजें ऐसी हैं जो दिल को बहुत अट्रैक्शन है, क्योंकि फेल होने के लिए कोई मेहनत नहीं करना पड़ता, कुछ नहीं मेहनत करना है, फेल हो जाएंगे आप आराम से। भाई एक आदमी ये तय कर ले कि मुझे पहाड़ से ऊपर से नीचे गिरना है, बताओ क्या मेहनत कर रहा है, एक मरता पुश कर दो नीचे आ जाओगे आराम से। इसलिए जहन्नम को बेसमेंट में रखा है, बेसमेंट में जाने के लिए ज्यादा मेहनत नहीं करती, एक मरता ऊपर से जाएंगे नीचे आएंगे, लेकिन अगर एक फ्लोर भी चढ़ना है तो एक एक जीने को तय करना है तभी चढ़ना है। तो जन्नत को परवरदिगार आलम कहता है कि इनके दर्जात हैं और जहन्नम को कहता है कि बेसमेंट में है, तो बेसमेंट में जाने के लिए मेहनत नहीं करनी पड़ती है। तो सारे जहन्नम में जाने के जितने तरीके हैं सब क्या हैं, दिल को बहुत अच्छे लगते हैं। जहन्नम में जाने के जितने, जन्नत में जाने के जितने तरीके हैं वो दिल पर क्या हैं, अच्छा। तो सब्र अनिल अमल, गुनाहों से रुकना, अच्छा। फिर सब्र किसे कहते हैं, हकीकत अल्लाह ने फरमाया कि सब्र इंद सदमतिल उला, सब्र तो असल वो है जब मुसीबत पड़ी, अब हम दूसरी बात कर रहे हैं, जब मुसीबत पड़ी उस वक्त सब्र करना, वरना हर मिसाल तो बेटा मर गया 1 महीना 2 महीना रो करके सर पटक, अच्छा अल्लाह मियां सब्र करते हैं, अब सब्र नहीं करेंगे तो अल्लाह से लाठी भी तो नहीं चला सकते, वो जो करना हो कर ले जाओ भाई। एक जालिम, एक मजलूम, एक इंसान जब आपसे आजिज हो जाता है तो आप क्या बोलते हैं, जो करना हो कर लो भाई, अल्लाह ताला ने कोई जुल्म तो किया नहीं है, अपनी अमानत थी लिया है, है? वो क्यों तुमसे तुम्हारा जो है वो मतलब बहुत तुम्हारी सिफारिश करे, तुमको समझाए बुझाए, उसने अपनी चीज से लिया था बगैर तुम्हारे मांगे दिया था, लिया था वो अपनी चीज दे रहा। तो अल्लाह का जुल्म फरमाया सब्र इंद सदमतिल उला, सब्र तो उसे कहते हैं जब मुसीबत पड़े उस टाइम पर क्या पोजीशन है। एक साहिबा कब्र पे बैठी रो रही थी, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु साथ गालिबन गुजर रहे थे, तो देखा रो रही थी, हुजूर ने फरमाया कि जाओ इनसे मना करो, बोलो सब्र करें, जाकर उन्होंने मना किया। अब वो अपने मत थी, उसने कहा कि जो कह रहे हैं ना, अगर तुम्हारा बेटा मरा था तो उनको मालूम होता। अब वो थोड़े से जब आगे गई, वो हजरत नबी कम आजम आगे गए, तो किसी ने उससे कहा कि तुमने जो जवाब दिया है वो नबी कम आजम को दिया। अब तो उसका वो सोचा कि बच्चा तो गया गया, ईमान भी चला जाएगा। वो बेचारी भागी भागी आई अल्लाह के रसूल के पास, अल्लाह रसूल मुझे माफ कर दे। आपने फरमाया सब्र इंद सदमते लौला, सब्र जो है वो उस वक्त होता है जब मुसीबत पड़ती है। 2-4-10 दिन के बाद तो हर बंदा सब्र करता ही करता है, हम कुछ कर नहीं सकते। सवाब किस पर है, जब असल मुसीबत पड़ी है। अच्छा, मुसीबत
की नागवारी पर सब्र। देखें एक चीज होती, मिसाल के तौर पर एक आदमी को चोट लगी, दर्द होगा कि नहीं होगा, ये नेचुरल है। इस दर्द पर आप वाह वाला अल्लाह मैं ही मिला था इतने लोग में से, मुझे ही जो है ये प्रॉब्लम आनी थी, ये सब्र की बेसब्री है। और रही ये बात कि तकलीफ होना, ये इंसानी फितरत है, आपको तकलीफ होनी ही होनी है। इसलिए एक होता है तकलीफ पर सवाब, एक होता है तकलीफ की सब्र पर सवाब। गौर से सुने इसको, ये आपको इसको समझना है, इस बात को जो मैं कहना चाह रहा हूं। एक आदमी को चोट लगी, बेसब्री किया, क्या चिल्लाया, लोग रास्ते में का फेंक देते हैं, इनकी ऐसी करो वैसी करो, दुनिया भर को गाली दे रहा है, ये बेसब्री किया है, इसको भी एक सब्र तकलीफ का मिलना सवाब मिलना ही मिलना है। बेसब्री का गुनाह मिलेगा, तकलीफ पहुंचने का सवाब मिलेगा। अच्छा, वो चोट लगने के बाद उसने सब्र किया, जबान से कुछ नहीं कहा, अब तकलीफ का भी सवाब मिला, सब्र का भी सवाब मिला। समझ आ रही बात? तो तकलीफ का सवाब मोमिन को मिलना ही मिलना है। उसके अल्लाह का फरमाया कि एक मोमिन को एक कांटा भी चुभता है तो उसके बदले में उसको नेकी लिखी जाती है। वो कांटा चुभने पर अगर सब्र कर ले तो दोनों दो दो, दो, दो सवाब हैं, सब्र का सवाब, तकलीफ का सवाब। बेसब्री करेगा तो बेसब्री का गुनाह मिलेगा, लेकिन तकलीफ का सवाब मिलेगा। बाद में अल्लाह जाने कि बैलेंस कहां जाकर ठहरेगा, ये नहीं मालूम मुफ्ती साहब को, उसको हम घटा करके नहीं बता सकते कि बचा क्या। लेकिन ये बात पक्की है कि दोनों चीजें बैकवक्त उसके साथ होती हैं। तो इबादत में भी नागवारी होती है, मुसीबत में भी नागवारी होती है। इसीलिए अल्लाह ने फरमाया कि एक आदमी ने वजू किया इस हाल में कि जब वजू करना नापसंदीदा था, सर्दी खूब हो रही है, अब पानी ठंडा है वजू करने के लिए, अब आदमी को ऐसे वक्त क्या है तकलीफ महसूस हो रही है, तब अच्छा नहीं लग रहा। आपने ऐसे इस बागिल वजू, ऐसे मौके पर जिसने कंप्लीट वजू किया, आपने उसको खुशखबरी सुनाई, क्योंकि उसको इस वक्त सब्र करना पड़ा नागवारी पर, और उसने अच्छी तरीके से उसके बावजूद देख रहा है, आज देखे ना सर्दी में बाद लोग ऐसे ऐसे कर रहे हैं, ऐसे ऐसे कर रहे हैं, भीग ही नहीं रहा है पूरी कंप्लीट जो है वो उसको वजू करना चाहिए। अल्लाह के तुम फरमाया कि ऐसे नागवारी के मौके पर जबकि उस इबादत का करना दुश्वार हो, वहां पर सब्र करना जो है बहुत बड़ी बात है। कुरान मजीद ने जो कहा ना, या अय्युहल्लज़ीना आमनू इस्तईनू बिस्सब्री वस्सलाह, के लोगों मदद हासिल करो नमाज के जरिए और सब्र के जरिए। ये नमाज और सब्र को इकट्ठा क्यों किया? मौलाना थानवी अलरहमा इसकी तशरीह करते हैं कि नमाज और सब्र को जो इकट्ठा बयान किया गया है, वो कहना चाहते हैं कि जो नमाज पढ़ो वो सब्र के साथ पढ़ो, जो नमाज पढ़ो वो सब्र के साथ पढ़ो। अब मिसाल के तौर पर एक मुसीबत आ गई, अब ऐसे मौके पर आपने सोचा कि नमाज के जरिए था, अब जाकर आप खटाखट खटाखट पढ़ रहे हैं कि नमाज, भाई ये नमाज उस तरीके से पढ़ो जो सब्र वाली है, जो पहले बताया कि बेसब्री से जल्दी नहीं निकलने की कोशिश करो, सब्र के साथ नमाज पढ़ो, क्योंकि ऐसे मौके पर हम परेशान भी हैं अंदर से, अब हमको नमाज की तलकीन भी की जा रही है, तो ऐसे मौके पर ज्यादा चांसेज हैं कि हम खटाखट नमाज पढ़कर भागने की कोशिश करेंगे, लेकिन ऐसे मौके पर क्या करना है, सब्र के साथ नमाज पढ़नी है। अच्छा, असल सवाब होता कब है सब्र का? तो एक तो सबकी राय है ये हदीस पर, भाई हदीस भी इस पर है कि जिस आदमी ने सब्र किया इस हाल में कि सब्र पर कादिर था, जिस आदमी ने सब्र किया इस हाल में कि सब्र पर कादिर था, उसको सबसे नंबर वन का सवाब मिलता है। अच्छा, एक आदमी को मारा, वो जवाब अगर उसका देना चाहे तो दे सकता है, ये नंबर वन का सवाब है सब्र किया। नंबर दो, जवाब नहीं दे सकता है, अब सवाब मिलेगा नहीं मिलेगा? एक सवाब अभी भी मिलेगा, क्योंकि वहां पे जवाब नहीं देता, लेकिन घर जाकर उसके लिए बद्दुआ कर सकता ना, वो जा करके उसके लिए हाथ नहीं उठा रहा है, खामोश रहा है, तो वो सब्र तो नहीं मिला कुदरत वाला, लेकिन जो अपने अकेले में कर सकता था या जाकर के गाली दे सकता था, अपने माँ बाप के सामने उसको खूब बुरा भला कह सकता था, वो कुछ नहीं किया, वो दूसरा सब उसको फिर भी मिल सकता है। समझ आ रही बात मेरी? तो वहां पे तो कादिर नहीं है, लेकिन अपने घर में, अपने तन्हाई में, अपने अल्लाह से, नमाज में, इन तमाम पर कादिर है, और उसके बावजूद क्या कर रहा है, वो सब्र कर रहा है। ये भी सब्र में कुदरत रखने की मिसाल ही है। आखिरी बात कहकर अपनी बात खत्म करेंगे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने
सब्र की जो फजीलत बयान फरमाई है कि एक तो ये कहा है कुरान मजीद में कि इन्नल्लाह मा साबरीन, कि सब्र करने वालों के साथ अल्लाह है। इसका मतलब क्या है? अल्लाह तो वैसे भी तुम्हारे साथ है, सब्र नहीं कहते छोड़ देता तुम्हारा अपना साथ, साथ तो नहीं छोड़ता है। नहीं समझे मेरी बात? अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है, आप नहीं भी सब्र करें तो भी अल्लाह क्या है? हमारे साथ है। इसका मतलब यह है कि अगर आप सब्र करेंगे तो परवरदिगार आलम की मैयत, परवरदिगार आलम का साथ देने का मतलब यह है कि उस सब्र करने पर आपको कुदरत हासिल हो जाएगी, आपको अंदर से जो व्याकुलपन है वो खत्म हो जाएगा। जो मिसाल के तौर पर एक आदमी को ऑपरेशन है, हो गया है, तकलीफ हो रही है, दर्द हो रहा है, उस पर वो सब्र करेगा तो उसको दर्द पर सब्र करने की कुदरत परवरदिगार आलम क्या करेगा? दूसरे के मुकाबले में ज्यादा अता कर देगा। ये मतलब है इन्नल्लाह मा साबरीन, वरना अल्लाह ताला हर वक्त हमारे साथ क्या है? रहता ही रहता है। दूसरी बात, अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि सब्र जब बंदा करता है तो परवरदिगार आलम उसका बदला लेता है। एक आदमी ने सब्र किया, कयामत में अल्लाह इसका बदला खुद लेगा। इसीलिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी उम्मत से और इंसानियत से इतनी मोहब्बत थी। आपको एक वाकया बताया था ना कि अल्लाह के रसूल ने अपनी जात के लिए कभी किसी बस से बदला नहीं लिया। ठीक है, एक मरतबा वो दवा पिलाने का वाकया बयान किया कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक बीमारी हुई, सारे हकीमों ने मिलकर के कहा कि इनको ये दवा पिलाई जाए। वो दवा इतनी सख्त थी कि वो कोई अरब जल्दी से पीने में तैयार नहीं होता था। साहबा ने हुजूर से अपील किया, अल्लाह रसूल आप पी लीजिए, तबीयत आपकी ठीक हो जाए। उन्होंने कहा मुझे नहीं पीना। इसी में उसी मर्द में अल्लाह के रसूल बेहोश हो गए,